दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि व्हाट्सएप पर जो है वीडियो कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रही। अगर आप लोग व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करते हो, वीडियो कॉल करने पर आपकी आवाज़ जो है नहीं जा रही, तो आप लोग कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी जो है वीडियो कॉल पर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप से जो है वीडियो कॉल आप लोग कर रहे हो तो आवाज़ नहीं जा रही आपकी, तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करके व्हाट्सएप को जो है यहाँ पर अपडेट कर लेना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पर आपको लिखना है व्हाट्सएप। जैसे आप लोग व्हाट्सएप लिखोगे यहाँ पर व्हाट्सएप आ जाएगा। व्हाट्सएप आने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर दिखेगा अपडेट, उस पर आपको क्लिक करके जो है इसको सबसे पहले दोस्तों यहाँ से जो है अपडेट कर लेना है। जैसे आप लोग अपडेट पर आप लोग क्लिक करोगे तो ये जो है अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आपको क्या करना है, आपको आपकी फ़ोन की जो सेटिंग्स है उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। जैसे आप लोग नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर ऐप्स के नाम से, यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट के नाम से दोस्तों। तो आपको सिंपली से ऐप्स पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा काफ़ी सारा ऑप्शन। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐप मैनेजमेंट का या फिर ऐप लिस्ट का। तो आपको ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में जितने भी ऐप होंगे वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको व्हाट्सअप लिख के सर्च कर लेना है, या फिर आप लोग यहाँ से ढूंढ सकते हो। तो आप लोग जैसे व्हाट्सअप लिखोगे तो आप लोग यहाँ पर जो है व्हाट्सअप आ जाएगा। देन आपको व्हाट्सअप पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर सबसे पहले एक ऑप्शन देखने को मिलता है फोर्स स्टॉप का। तो आपको फोर्स स्टॉप पर आपको क्लिक करके इसको फोर्स स्टॉप कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है परमिशंस, इस पर आपको क्लिक करना है। परमिशन में आपको आना है और आपको यहाँ पर देखना है कि आपने परमिशन अलाउ कर रखे या फिर नहीं। आपको इन जितनी भी परमिशन आपको यहाँ पर दिखाई दे उन सभी को यहाँ पर अलाउ करना है, सभी को एक्सेस देना है। स्पेशली आपकी आवाज़ नहीं जा रही तो आपको यहाँ पर जो म्यूजिक एंड ऑडियो परमिशन है ये वाली आपको अलाउ रखनी है। सारी परमिशन आपको यहाँ पर अलाउ होनी चाहिए आपकी। तो आपको इन सभी परमिशंस को यहाँ से जो है अलाउ रखनी है दोस्तों। उसके बाद इतना करने के बाद आपको क्या करना है, स्टोरेज यहाँ पर दिखाई देगा एक ऑप्शन स्टोरेज यूजेज, यहाँ पर स्टोरेज के नाम से इस पर आपको क्लिक करना है और इसका जो है क्लियर कैच और यहाँ से क्लियर डाटा कर देना है। इतना कर दोगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा। अब आप लोग किसी को भी कॉल पर बात करोगे तो आपकी कॉल पर आवाज़ जाएगी। अगर आप आ नहीं रही तो भी आ जाएगी, आपकी ये जो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब आपके फ़ोन का आपको क्या करना है, रीस्टार्ट कर लेना या फिर स्विच ऑफ आप लोग कर लेना। उसके बाद आप लोग व्हाट्सएप पर किसी को भी वीडियो कॉल करो, आपकी आवाज़ नहीं जा रही है या फिर नहीं आ रही, तो आपकी प्रॉब्लम जो है A to Z सब जो है ठीक हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग इस प्रॉब्लम को जो है ठीक कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में